इस लड़की को भगवान ने इतना सुंदर बना दिया है कि जब यह लड़की ऑफिस में काम के लिए जाती थी तब सभी लड़के इस पर फिदा हो जाते। इसीलिए यह लड़की अपने चेहरे पर कई तरह के लेयर लगाकर चलती थी ताकि इसके चेहरे को कोई देख ना ले। लेकिन दोस्तों आओ आज इसके चेहरे को साफ करके देखते हैं आखिर इतनी सुंदर लड़की कौन है। दोस्तों ये आखिरी लेयर है, लेकिन इसके चेहरे को देखने से पहले आप अपनी मम्मी से प्यार करते हो या पापा से? अगर मम्मी से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करें और पापा से प्यार करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, नहीं तो मैं समझूंगा कि आप अपनी मम्मी पापा से प्यार नहीं करते। दोस्तों ये रहा इस लड़की का चेहरा। अगर ये आपको सुंदर लगा हो तो इसके लिए एक लाइक कर दो।